जहर बेच रहे हैं, दवाई के नाम पर जहर, मेडिसिन के नाम पर जहर। बड़े बड़े लोग शामिल हैं, धन्ना सेठ शामिल है। इनके घर कब बिल्डोजर जाएगा? इनके घर कब बिल्डोजर जाएगा? मासूम पूछ रहे हैं, मासूम तड़प रहे हैं, मासूम तड़प रहे हैं। अभिभावक को ये नहीं पता, जिसका पेशेंट एडमिट है उसे ये नहीं मालूम कि इनमें क्या है, ये पिला रहे हैं, क्या खिला रहे हैं। 60 कंपनियां खोली गई, 60 कंपनियां खोली गई और उसमें करोड़ों रुपए का, 10,000 करोड़ रुपए का टर्नओवर हुआ है और जहर बेचा जा रहा है। जहर का धंधा बंद करें।